जी अस्सलाम वालेकुम जी। भाईयन क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं? सेहत तबीयत कैसी है आपकी जी? आपका भाई जी उस्ताद हाफिज़ खास बात कर रहा है। यूट्यूब पे हमारा एक चैनल है जी असील लफ्ज़ के नेम से, और फेसबुक पे हमारा पेज है असील लफ्ज़ के नेम से, और जी व्हाट्सअप पे हमारा ग्रुप है असील लफ्ज़ के नेम से जी 0300940501 पे ये हमारा व्हाट्सअप ग्रुप है। भाई ये आज मैं आपको वैक्सीन से मतलब बताऊंगा। वैक्सीन हमेशा 3 मंथ बाद ज़रूर करनी चाहिए, और अच्छी वैक्सीन करने का तरीकाकार क्या है ये इसके बारे में आपको गाइडेंस करता हूँ। सबसे पहले तो ये वैक्सीन करने से 5 दिन पहले ये एक मेडिसिन है जी लिक्विड एनराजोल जी। ये आपने 1 सीसी 1 लीटर पानी में डालनी है जी। 1 सीसी 1 लीटर पानी में, और जनाब ये 5 दिन मसलसल रूटीन से ये पानी इस्तेमाल कराना आपने। डेली ताज़ा पानी भरना है और ताज़ा पानी में 1 सीसी मिलानी है आपने। ये आई एनराजोल, ठीक है। ये पाकिस्तान फार्मेसी से मिलेगी या मे भी किसी से भी मिल जाए, बहुत अच्छी है। मोस्टली वायरस पे ये कंट्रोल करती है। इसके पिलाने से 6 मंथ तक वायरस जानवर पर असरअंदाज नहीं करता ये। और इसको 5 दिन पिलाने के बाद भाई जी आपने, ये है रानी खेत, ये रानी खेत के लिए एंडी लसोटा है। एंडी लसोटा की ये वैक्सीन है जो कि इटली की मिलती है। ये ज़ेर जिल्द भी लगाई जाती है और जनाब पिलाई भी जाती है। इनमें जो ब्लू कलर की है ये ज़ेर ये पिलाने की होती है। इसे 2 से 3 लीटर पानी साफ़ और ठंडे पानी में मिलाएं और जानवरों को पिलाएं। 1-2 घंटे के बाद वो पानी ज़ाया कर दें। और ये जो है जनाब 10 दिन बाद आपने 1 लीटर पानी में मिलानी है ये, और ज़ेर जिल्द 1-1 सीसी लगा देनी है। जो बच्चे छोटे हों उनकी आंखों में पानी की तरफ पे डालनी है। भाई इन एंडीलेसोटा के पिलाने के ठीक 5-6 दिन बाद आपने मल्टीविटामिन डी देने हैं जानवर को। वो 5-6 दिन मुसलसल इस्तेमाल कराने हैं। इंशाल्लाह ताला 3 मंथ तक कोई वायरस भी जानवर पे असरअंदाज नहीं करेगा और जानवर बेहतरीन तंदुरुस्त रहेगा जी। तो अपने भाई जी उस्ताद हाफिज़ वकास को दुआओं में याद रखना, ठीक है जी। जज़ाकल्लाह।